नमस्कार। बहुत सारे बच्चे जन्म के बाद से बार बार निमोनिया होता है, बार बार सर्दी जुकाम लगता है, सीना चलता रहता है, मतलब ब्रीदिंग प्रॉब्लम होता है, सांस प्रॉब्लम होता है, गर्दन में इधर उधर गिल्टी सूज जाता है, टंसिल हो जाता है, ग्लैंड हो जाता है, बॉडी प्रोग्रेस नहीं होता, दुबला पतला रहता है, पढ़ाई में मन नहीं लगता। ये बीमारी बहुत सारे बच्चों को होता रहता है এবং ये बच्चे लोगों को एलोपैथिक में एंटीबायोटिक्स वगैरह दिया जाता है कंट्रोल करने के लिए, लेकिन ये बीमारी जड़ से ठीक नहीं होता। अगर इस टाइप बीमारी पाया जाता है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो, बार बार गिल्टी होना, टंसिल होना, सर्दी जुकाम होना, बॉडी में कोई प्रोग्रेस ना होना, तुरंत होम्योपैथी दिखाइए, हमारा पास आ जाइए। यहाँ गारंटी के साथ हम ठीक कर देंगे। कभी ये बीमारी दोबारा नहीं होगा, जड़ से ठीक हो जाएगा। धन्यवाद।